गाइस वेलकम टू अनदर वीडियो। तो आज का टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा जैगवार एक्सएफ के ऊपर। इसके ऊपर कोई प्रॉपर वीडियो नहीं बन पाई, सॉरी, टाइम थोड़ा कम था इसके लिए ऊपर। बाकी ये कार काफ़ी स्पेशल बंदे की है, मैं उनसे भी आपको मिलवा के एक बारी रिव्यू दिखाऊंगा काम का। तो बेसिकली इसके अंदर अभी हुआ क्या है, पीछे के बस दो एंड कैन्स को रिमूव करके वॉल्वेट्रॉनिक एंड कैन इंस्टॉल हुए हैं विद हमारी कस्टम टिप, जो कि इन हाउस है सैलेंसर हाउस की, और कोई मतलब ऐसी सेम टिप तो नहीं है। प्लस पाउडर कोटेड है, पूरी कार को एक मैट फिनिश दिया है। बाकी एक बार मैं इसको इसकी वॉल्वेट्रॉनिक दिखाता हूँ कि ये ऑन ऑफ होता कैसे है। अभी वॉल्व ऑफ है, ये वॉल्व ओपन हो गया, ये ऑफ हो गया। अब इसकी एक बारी मैं आपको साउंड की क्लिप सुनाता हूँ। ये ऑफ साउंड है अभी, बेसिकली इसके अंदर कोई इतना लाउड सेटअप भी नहीं है, लेकिन जैसे भैया को चाहिए था वैसे ही हमने करके दिया। सिर्फ एंड कैन रिमूव करें, और पेट्रोल कार है तो ऑब्वियसली थोड़े बहुत क्रैकल और इसमें आ गए, क्योंकि ऑटोमेटिक वेरिएंट भी है ये। एक बारी ऑन, बाकी अब मैं आपको एक बारी भैया से मिलवाता हूँ जिनकी ये कार है, और स्पेशली इनका एक जो रिव्यू है कस्टमर की तरफ से रिव्यू का। सारी जिनकी कार है मैं आपको उनसे मिलवा देता हूँ। और भाइयों क्या हाल चाल है? काफ़ी लोग पहचान होंगे, मृदुल भैया हैं काफ़ी। एक बारी कुछ बताइए कि अरे भाई, सबसे पहले तो मेरे को इनकी वीडियो मिली यूट्यूब पे, जिस वजह से मैंने कांटेक्ट करा। तो एकदम एक तो कांटेक्ट करा और जवाब आ गया। दूसरी चीज़ ये है कि मैं थोड़ा घबरा रहा था एग्जॉस्ट के चक्कर में, क्योंकि मेरे को ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। फिर मैं भी थोड़ा वीडियोस देख रहा था। बाकी गुरजोत पाजी है जिन्होंने मेरी इतनी हेल्प करी, मेरे को पूरा समझाया कि भाई ये होता है, इसमें चीज़ों में डरा करो, बट लाइक वो चीज़ें हम तो छेड़ ही नहीं रहे। तो फिर मेरे को लगा चलो भाई मेहनत की कमाई पे किया जाए एक्सपेरिमेंट। और भाई एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हुआ आपके सामने। आपने घूम इतनी मस्त सुन रखी होगी। तो भाई आई रियली लव द एक्सपीरियंस। अब बस मैं एक्साइटेड अपने दोस्तों को दिखाने के लिए कि भाई तो जैसे बेसिकली आपने YouTube से हमें कांटेक्ट करा, तो कुछ ऐसा लगा कि कुछ क्वालिटी में कमी है या नहीं, कुछ भी? बिल्कुल भाई, मैं तो कह रहा हूँ, मैं तो खुश हूँ। मेरी इतनी बड़ी स्माइल है तो मेरे कैमरा में अभी आ रखी है। तो अगर मेरा YouTube ब्लॉग भी देखा है वो भी बहुत जल्दी आने वाला है, और उसमें मेरी इतनी बड़ी स्माइल देखोगे तो ये है। चलो, थैंक यू सो मच भैया। एनी टाइम भाई।